वो लोग बहुत खुशकिस्मत थे जो इश्क को काम समझते थे या काम से आशिकी रखते थे। हम जीते जी मसरूफ़ रहे, कुछ इश्क किया कुछ काम किया। काम इश्क के आड़े आता रहा और इश्क काम से उलझता रहा। फिर आखिर तंग आकर मैंने दोनों को अधूरा छोड़ दिया।